में आपका स्वागत है। इस समय बाहर का तापमान 23 डिग्री सेल्सियस है। स्पाइस को एक बार फिर से निर्धारित समय में उड़ान पूरी करने में गर्व है। हम सभी से निवेदन है कप्तान के सीट बेल्ट साइन को बंद करने तक अपनी कुर्सी पर ही बैठे रहे, कुर्सी की बेड़ी बांधे रखें। हमारे साथ यात्रा करने के लिए धन्यवाद। हम आशा करते हैं आप अपनी अगली यात्रा भी स्पाइस में करेंगे और अपने